मज़ीद वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब के इस रेड बटन को दबाएं और साथ में बेल आइकॉन को, ताकि मेरी डेली आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने चैनल जैस्मीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स में खुशामदीद कहती हूँ। वक्त के बदलते तकाज़ों ने इंसान को बहुत कुछ सिखा दिया है। इंसान की ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए जदीद से जदीद मशीनरियाँ मार्केट में मौजूद हैं, जो इंसान की ज़िंदगी को आसान और बेहतर बनाने के लिए बनाई गई हैं। इनकी बदौलत इंसान का वक्त, पैसा और एनर्जी ज़ाया होने से बच जाते हैं। इन्हीं में फ्रिज भी शामिल है। फ्रिज बिलाशुबा एक आला ईजाद है। इस ठंडे डिब्बे ने इंसान की ज़िंदगी आसान बना दी है। आज की मेरी वीडियो भी फ्रिज पर मुश्तमिल है। अगर आप अपनी फ्रिज में 1 चम्मच नमक फैला देंगे तो ऐसा क्या कमाल होगा, आपको यकीन ही नहीं आएगा। आखिर नमक फ्रिज में डालने से क्या जादू होगा, जानिए आज की मेरी इस वीडियो में। इससे पहले कि मैं आपको इसके बारे में बताऊं, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, नीचे लगे घंटी के आइकॉन को दबाएं ताकि मेरी डेली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसके लिए आपको नमक चाहिए 1 खाने का चम्मच। इसका तरीका इस्तेमाल ये है, आम तौर पर फ्रीज़र में बर्फ़ ज़रूर जमाई जाती है। अगर गर्मी का मौसम हो तो बर्फ़ की इंतहाई ज़रूरत होती है, वो भी रोज़ाना की बुनियाद पर। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि बर्फ़ निकालना मुश्किल हो जाता है। फ्रिज पूरा दिन रात चलता है और बर्फ़ इतनी जम जाती है कि इसको निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसी तरह अगर खाना फ्रीज़ किया जाए तो वो भी उसी तरह जम जाता है और इसको निकालना भी मुश्किल हो जाता है। चीज़ें फ्रीज़र के साथ इस तरह चिपक जाती हैं कि इनको बाहर निकालना मुश्किल हो जाता है। अगर आप बर्फ़ वाला सुआ या छुरी, कोई ऐसी चीज़ का इस्तेमाल करेंगे तो इससे फ्रीज़र में सुराख हो सकता है, जिससे फ्रीज़र की सारी गैस बाहर निकल सकती है और फ्रीज़र नकारा हो जाता है। इसका बेस्ट तरीका ये है कि 1 चम्मच नमक लेकर इसको फ्रीज़र के कोने में डाल दें, या जो खाना फ्रीज़र में रखा है उसके कोने में डाल दें। खाना या बर्फ़ बग़ैर किसी परेशानी के बाहर निकल आएगा और फ्रीज़र को कोई नुकसान भी नहीं होगा। ये बहुत ही अमेजिंग टोटका है। उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगा और आपके बहुत काम आएगा। सो व्यूअर्स, अगर आपको मेरी ये कारआमद वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।